हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम शालू है और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मस्त चकाचक। होप आप सभी भी अच्छे होंगे, घर पे होंगे और सेफ होंगे। अभी मैं हूँ शिमला में क्योंकि आज था मेरा एग्ज़ाम। तो अभी एग्ज़ाम ओवर हुआ है थोड़ी देर पहले ही। तो अभी मैं यहाँ पर रिज मैदान पे खड़ी हूँ और यहाँ पर एकदम से इतना ठंडा मौसम हो गया है, बारिश वाला मौसम। तो मेरा कोई आज वीडियो बनाने का मूड नहीं था, पर वेदर को देख के मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपको जाते जाते मानसून की एक वीडियो बना लूँ शिमला की। तो अभी यहाँ पर बहुत बारिश वाला मौसम हुआ। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी मानसून वाला शिमला। आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ब्लॉग को। रंग रूप तेरा बड़ा प्यारा यहाँ पर शुरू हो चुकी है हल्की हल्की बूंदाबांदी। तो अभी सब भाग रहे हैं खुद को बारिश से बचाने के लिए। तो हम भी अब भागेंगे। इतना अच्छा वेदर है, ठंडा ठंडा, बारिश लगी। चलो सारे घुस के अंदर इसमें। 3 hours later. Can you move it along? पूरे 1 घंटे के बाद यहाँ शिमला के रिज मैदान पे बारिश रुकी है। तो हम 1 घंटे से हम 40-50 लोग जो है वो एक छत के नीचे खड़े थे। तो फाइनली अभी बारिश रुक चुकी है। इतनी बारिश हुई, अभी ऐसा लग रहा था कि बरसात जा नहीं बल्कि आ रही है। अभी फाइनली रुकी है बारिश। तो अब मैं आपको दिखाऊंगी पूरा जो कैसा बना है यहाँ पर व्यू बारिश के बाद का। इसी बिल्डिंग के बिल्कुल सामने है डोमिनोज। तो अभी हम जा रहे हैं गर्मा गर्म पिज़्ज़ा खाने। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर में।
अभी हमें घूमते-घूमते काफ़ी देर हो चुकी है, तो रात भी होने वाली है, इसीलिए हम अब जा रहे हैं घर। होप आप सभी को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।